ओहो दोस्तों, यहाँ देखो बहुत ही प्यारा हेलीकॉप्टर है जो रेड कलर में है दोस्तों। तो दोस्तों इसको चलाते हैं, चलता है कि नहीं चलता है। चलो ये देखो बम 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 बम, वाह दोस्तों ये तो बहुत ही प्यारा चल रहा है। ओह नो दोस्तों, आगे बहुत गाड़ी है, देखो पलटी खा गई है। चलो इसको यहाँ पर लैंड कर देते हैं। चलो हेलीकॉप्टर तुम यहीं रुके रहो, देखते हैं आगे क्या दिक्कत है यहाँ पर। ओहो देखो देखो दोस्तों, अरे यहाँ पर देखो दोस्तों, यहाँ ऑयल टैंकर भी पलट गया है। ट्रैक्टर, ओह एम्बुलेंस, ये सब गाड़ियां देखो पलटी खा गई है। अरे डक भी यहाँ मरा पड़ा हुआ है। देखो देखो कितने ढेर, और आगे भी देखो इतनी ढेर सारी गाड़ियां देखो सब पलटी खा गया दोस्तों। चलो चलो जेसीबी ला के इन सबको खड़ा करते हैं। तो कौन सा जेसीबी लाए, वहाँ देखो जेसीबी खुद पलट गया, दो दो जेसीबी देखो देखो। चलो दोस्तों यहाँ एक जेसीबी है। ओहो अरे जेसीबी पर तो पहले से ही एक अरे स्नैक ने इसको हाईजैक कर लिया है जेसीबी को। अरे ये तगड़ा जेसीबी है। चलो किसकी मदद ले, किसकी मदद से इसको सांप को मारा जाए। चलो चलो क्या लाएं क्या लाएं। तो चलो दोस्तों किसी की मदद लेते हैं, किसकी मदद ले। ओहो यहाँ हमको देखो स्पाइडरमैन मिल गया है। चलो स्पाइडरमैन गोली मारो इस स्नेक को, चलो मारो। स्पाइडरमैन ने इसको जब मार दिया है दोस्तों, कोई बात नहीं। चलो चलो दोस्तों इस स्नेक को इधर रखते हैं और ले चलते हैं इस जेसीबी को, इस डंपर ट्रक को खड़ा करते हैं। डंपर ट्रक में भर के सांप को यहाँ खड़ाएंगे। चलो ये देखो बम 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 बम, ये देखो अरे ये जो फिर से गिर गया दोस्तों, जेसीबी तो नहीं खड़ा कर पा रहा है। ओहो यहाँ से खड़ा कर बढ़िया खड़ा करो भाई जेसीबी। चलो वाह बहुत डर लग रहा है। वो देखो दोस्तों अलार्म देखो, ये जेसीबी तो ट्रक को तो खड़ा कर दिया इसने। चलो भाई स्नैक को इसमें लाद करके इस जंगल में भगा देते हैं। जाओ डंपर ट्रक तुम जाके इसको जंगल में छोड़ देना। ये देखो ट्रक तो गया जंगल तरफ। वाह थैंक यू स्पाइडरमैन, तुम बहुत ही अच्छे हो। चलो चलो धन्यवाद, बहुत अच्छे, थैंक यू वेरी मच। चलो चलो जेसीबी की मदद से सभी गाड़ियों को सीधा करते हैं। यहाँ देखो अरे ये तो मिनी कार है। चलो इसको पहले खड़ा कर देते हैं। वाह ये देखो ये कार भी खड़ा हो गया है। जाओ बम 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 बम, वाह दोस्तों चलो चलो एक एक करके सबको खड़ा करते हैं यहाँ पर। ओह नो दोस्तों यहाँ सबसे पहले चलो छोटी वाली कार को खड़ा करते हैं, एम्बुलेंस कार है ये। चलो खड़े हो जाओ भाई खड़े हो जाओ। वाह ये देखो ये भी खड़ा हो गया है। जाओ तुम भी जाओ अपने घर। यहाँ देखो जो बहुत ही बड़ा साइज का ऑयल टैंकर है, चलो उसको खड़ा करते हैं। ये देखो वाह दोस्तों ये देखो ऑयल टैंकर भी खड़ा हो गया है। जाओ ऑयल टैंकर तुम भी जाओ अपने घर। वाह देखो देखो दोस्तों चलो चलो तो चलो दोस्तों सबसे पहले आप किसको खड़ा करें। चलो वाह दोस्तों यहाँ देखो अरे ये तो ट्रैक्टर है, चलो इस ट्रैक्टर को ही सीधा कर देते हैं। लगाया जाए दूंगा, यहाँ लग गया है। ओहो देखो देखो ओह ट्रैक्टर भी सीधा हो गया है। वाह चलो ट्रैक्टर तुम भी जाओ यहाँ से। ये देखो ट्रैक्टर भी गया। ओहो ये देखो सुपर बाइक है, चलो इसको भी खड़ा करते हैं। चलो जाओ भाई सुपर बाइक। ये देखो सुपर बाइक खड़ा हो गया है। वाह तो जैसे भी इसको भी हटाओ यहाँ से। ये देखो ये भी गया। वाह दोस्तों देखो देखो आगे देखो अरे डक को चलो हाथ से खड़ा कर देते हैं। अरे डक तुम भी जाओ। ये तो कोई बस तो बहुत ही बड़ा दोस्तों। चलो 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 जैसे भी इसको उठाओ ऊपर उठाओ। ये देखो जोर लगाओ जोर लगाओ, नहीं हो पा रहा है। चलो दोस्तों इसको हाथ से सीधा करते हैं। ये देखो ये देखो ये तो सीधा हो गया। जाओ ट्रक तुम भी जाओ। अरे बस सॉरी बस थी, बहुत बड़ी बस थी, बस भी गई अपने घर। आगे देखो दोस्तों चलो इस स्पीड में चलते हैं यहाँ पर। अरे यहाँ तो ट्रैक्टर है जो पलटी चल गया है, तो इसको भी खड़ा करते हैं। 1 2 3 ये देखो वाह दोस्तों अरे ट्रैक्टर भी खड़ा हो गया है। वाह हट जाओ हटो हटो हटो। ये देखो ट्रैक्टर भी गया अपने घर। चलो हॉर्स तुम भी खड़े हो जाओ, स्टॉली में बैठ के जाओ। ये देखो हॉर्स, ये देखो मिनी कार थी तो इसमें रख दो। एक और मिनी कार है दोस्तों, चलो इसको भी यहाँ रख देते हैं। वाह दोस्तों चलो चलो और कितनी गाड़ियाँ हैं यहाँ पर। यहाँ देखो दोस्तों अरे बेबी तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जाओ तुम अपने घर, बेबी को छोड़ो इधर। ओहो यहाँ देखो ये बहुत ही बड़ा साइज है जैसे भी था। ओहो ये भी पलटी खा गया है, चलो सीधे हो जाओ। ये देखो जेसीबी तो सीधा हो गया है। वाह दोस्तों चलो चलो जेसीबी को यहाँ से भगाते हैं। जाओ भाई तुम भी। तो चलो दोस्तों एक एक करके सबको यहाँ सीधा करते हैं। चलो यहाँ दो दो बेबी है। अरे बेबी तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम भी जाओ यहाँ से। अरे डोरेमोन तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर, तुम भी हट जाओ। ओहो डोरेमोन तुम दोबारा से बनाना। ये देखो सुपर बाइक ये भी खड़ा हो गया है।
वाह दोस्तों, यहाँ देखो एम्बुलेंस, ये भी खड़ा हो गया दोस्तों। वाह देखो देखो, यहाँ पे एक बहुत बड़ा साइकिल जेसीबी है, हमने हाथ से ही इसको खड़ा कर दिया है। ये देखो मिनी जेसीबी, वाह दोस्तों, अरे मिनी एरोप्लेन, अरे कैमल, अरे सबको खड़ा करो भाई। अरे स्वराज ट्रैक्टर, वाह, ओहो ये तो खड़ा हो गया है। यहाँ देखो बच्चों वाली गाड़ी, चलो चलो इसको भी सीधा कर देते हैं। ये देखो ये भी सीधा हो गया है। तो देखो दोस्तों, हमने इन सभी गाड़ियों की मदद कर दी है। ओहो, चलो चलो सब लोग थैंक यू बोल रहे हैं। तो दोस्तों चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर देना। तो चलो दोस्तों, हमारा हेलीकॉप्टर कहाँ है? यहाँ। तो चलो दोस्तों, अपने हेलीकॉप्टर से अपने घर चलते हैं। चलो चलो, पहले इसको यहाँ से इसको पंखा पहले साइज करो तब ये उड़ेगा। चलो इसको लेकर चलते हैं अपने घर। चलो बुम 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 बुम। चल रहे दोस्तों अपने घर। बाय बाय। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करना ना भूले। चलो ये देखो हम अपने घर पहुंच गए हैं। मेरा प्यारा डक है यहाँ पे। अरे डक, कुछ खाए हो कि नहीं? चलो दोस्तों, चलो चलो चलो।